जब हम ना रॉयल एनफील्ड की बाइक लेते हैं सो उसमें हमें ना फर्स्ट सर्विस में चेन लुब्रिकेंट मिलता है कि जाके चेन को हर हफ्ते आपको साफ करना है। ये तो आपको बता दिया जाता है, ठीक है, वॉश भी करवाओ। बट ये नहीं बोलते कि भाई डिस्क पे भी कपड़ा मार लेना चाहिए, साफ कर लेना चाहिए। अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे तो ना डिस्क में ना ये देखो आप, ये गंदगी जमी हुई है, ठीक है। इसकी वजह से जब ये डस्ट ज्यादा इकट्ठा हो जाता है ना, तो जो डिस्क पैड होते हैं ना वो इससे टकराते हैं, घिसते हैं, तब ऐसी आवाज आती है। तो प्लीज क्लियर करने के लिए ना आप अपनी बाइक का जो डिस्क है उसको भी साफ करते रहा करो, ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये मेरे साथ प्रॉब्लम आई है, आपके साथ प्रॉब्लम ना आए तो प्लीज इस वीडियो को सेव करो, शेयर करो और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब। थैंक यू।